ये साउंड इफेक्ट्स तुम्हारी वीडियो को 10x एंगेजिंग बना सकते हैं, लाइक दिस। और इन साउंड इफेक्ट को ढूंढना काफी ज्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि जो वेबसाइट इनको प्रोवाइड कराती है वो सारी पेड होती हैं, और जो बच्ची कुछ ही वेबसाइट फ्री होती हैं उनसे हमें कॉपीराइट आने का खतरा रहता है। तो इसलिए मैं तुम्हारे के लिए लेके आया हूँ एक नहीं, दो नहीं, पूरे 50 साउंड इफेक्ट्स। और ये सारे साउंड इफेक्ट्स तुमको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। टेलीग्राम का लिंक कमेंट सेक्शन में पिन है और डिस्क्रिप्शन में भी है।